जी एक्सपैरीमेंट करने जा रहे हैं जी ब्लास्ट का। आ पटाके लिआंदे ने, आ पेट्रोल आ ते आ थोड़ा जिहा बोतल च रखिया सी ने पाउण वास्ते। करदे हैं एक्सपैरीमेंट, तुहानूं दिखाउणे आ। फिर आपां सारे खोलते आ एक जगह ते इकट्ठे करते ते इन्हां च एक भी ना बचे। आपां रखदा लवे पेट्रोल भी जे ब्लास्ट होवे चंगी तरह पता लगे आपां नूं। आपां छिड़कदा इहदे उत्ते पेट्रोल, आपां छिड़कदा इहदे उत्ते पेट्रोल। आपां लवे छिड़क दिंदे भी आपां लवे दूरों आपां आओ कर सकीए। देखो पही भी साफ करती जमैन ना, हुण इत्थे मजादी ना रौंडा सिੱਟਣ ਦੀ ਲੋੜ ਆ, ਕੁਛ ਸਿੱਟਣ ਦੀ ਲੋੜ नहीं हैगी। देखो ਵਧੀਆ साफ ही आ भैन इधर मची जांदे धुआं वाले पटाके थोड़े घट चलने है ना यार, उड़ गए है ना बिचों चले थोड़ी ने। ओ बाण चली जांदा भाਵੇਂ आ, ओ देख बाण चली जांदा किड्डी दूर जाके डिग्गिया दा। चल एक्सपैरीमेंट हो गया कामयाब जी। चलो हुण चाह बनाउणे आ, नैक्सट देखांगे आपां की बनाईए, कोई होर लैके आउने आपां आइडिया कोई बनाउण वास्ते।